Hello, kids. Now we will read all sound words. S, O, K, soak. K, O, T, coat. S, O, P, soap. R, O, D, road. K, O, ch, coach. जब ख एक साथ आते हैं तो हम उसे प्रोनाउंस करते हैं छ। मैं इस पर एक आपके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगी जिसमें आपको मैं ये बताऊंगी कब हम किसे क्या वर्ड प्रोनाउंस करते हैं। ओके किड्स? ओ ओट्स। ग ओ ठ गोट। ठ ओ ड toad. O l fall. O s t toast. B o t boat. L o d load. Okay, kids?